ये करते क्या है, हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद जाके देखिए, जहाँ प्रधानमंत्री का पीएमओ कार्यालय था वहाँ कमर तक पानी लगता है। आप आते जाते होंगे, देख लीजिएगा। ये करते क्या है, हिंदू मुस्लिम मंदिर मस्जिद, इसके अलावा नहीं। अगर आपको बोलना है तो आपसे मैं निवेदन करता हूं आपके चैनल के द्वारा कि प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी, आप रोड पे आके इस गली के लोगों से, बच्चों से पूछ लीजिए कि काम कैसा हुआ। बच्चे से दिक्कत होती है बाबू, गिरते होती है। हमारे पापा एक बार गिरते हुए बचे हैं इससे। अब सोच लीजिए, बहुत ज्यादा दिक्कत होती है। बना कर गए और बहुत ज्यादा इतना बेकार बना है। ये एक ही दिन के बारिश से ये पूरा ऐसी चीज हुई है।